हे फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। आई होप आप सब बढ़िया होंगे। तो आज के मिनी ब्लॉग में मैं आपका स्वागत करती हूँ। जैसे ही हम आज हिमालयन होम स्टे पहुँचे, वहाँ पे हमने देखा छोटा सा बकरी, जंगली बकरी का बच्चा। और उसके बाद ही हमें आज ये भी दिखाई दिया स्पैरो का बच्चा। इतना क्यूट सा है, देखना नीचे गिरा हुआ है अपने घोंसले से, तो उसको देख रहे हैं हम। और आज तो नेचुरल, बहुत सारी नेचर से कनेक्टेड चीज़ें मिल रही हैं। इसके बाद हम गए एक गाँव में, और वहाँ पे ये लड़के खुमानी तोड़ रहे थे, तो मैंने भी उनसे डिमांड की। गाँव के तो होते रहते, पर चित्र भी पड़ते हैं ना उनसे। नहीं पड़ते, छुप जाते हो। थैंक यू। बस ये है काम। ये मिले मेरे को खुमानी, ये मैं डाल रही हूँ अपनी पॉकेट में। हाँ सच बोल, तू सारे खाई जा रहा, तू भी दे दे कुछ। इसको बोल रही हूँ मैं, पक्के तो पक्के पक्के देना, कच्चे कच्चे क्यों दे रहा है? रहने दे, अब तू अपने लिए बच्चे। गिरना मत। आराम से आराम से आराम से, रुक जा। ये तो मेरे को दे दे पहले बच्चे। थैंक यू। हम सब चोरी कर रहे हैं मिलके। किसके गांव में वो नहीं मेरे को पता, तो मैं खा दूं। हम है लोहाली। दे दे यार पक्के। बहुत अच्छा फ्रूट है ये, सिर्फ हिमाचल में मिलता है। बहुत टेस्टी है, खट्टा मीठा, मज़ा आ गया। कितने सालों बाद खा रही हूँ मैं। हमारे भी लगे होते थे वैसे, फायदा भी। जब से पापा एक्सपायर हुए तब से वो हमारा पेड़ भी सूख ही गया, उसके बाद नहीं खाने को मिला ऐसा टेस्टी है। दे दे, बहुत है। थैंक यू। वेलकम का मतलब मैं और लूं है? ओहो नीचे गिर गया। कहाँ गिरा? दोगे खा लूंगी। थैंक यू, बाय। अभी मेरी खुमानी खत्म नहीं हुई थी कि मैं इनको भी तोड़ने जा रही हूँ। ये है नेचुरल बेरीज, इसको खाते हैं ना, बहुत ही यम्मी रहती हैं। तो ये लाई हूँ मैं तोड़ के बेरीज, बहुत टेस्टी रहती है नेचुरल बेरीज। तो हमारी तो चोरी हो गई है, अब हम जा रहे हैं वापस घर।